दोस्तों ये है मार्शल का पोर्टेबल स्पीकर विलेन मार्क 2। इसमें आपको मिलने वाला है 17+ आवर का प्लेबैक टाइम, मल्टी कनेक्टिविटी, ब्लूटूथ का भी ऑप्शन मिल जाता है। फ्रंट में देखें तो यहाँ पे जॉयस्टिक दिया हुआ है जिससे आप वॉल्यूम कंट्रोल एंड गाने को कंट्रोल कर सकते हैं। ऊपर में देखें तो यहाँ पे कुछ इस तरह का कंट्रोल है जहाँ पे बैटरी इंडिकेटर एंड बिल्ट इन माइक्रोफोन भी दिया गया है। बैक साइड से कुछ इस तरह का देखने को मिलता है जिसमें आपको एक स्ट्रैप भी दिया गया जिसे आप इजिली कैरी कर सकते हैं। एंड ये पोर्टेबल स्पीकर डस्ट प्रूफ एंड फुल्ली वाटरप्रूफ के साथ देखने को मिल जाता है। तो चलिए एक साउंड सैंपल सुन लेते हैं। अगर परचेज करना चाहते हैं तो इसकी जो प्राइसिंग है वो अप्रोक्सीमेटली 10,000 के आसपास है। ऑनलाइन अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। एंड इसी तरह का इंटरेस्टिंग शॉर्ट्स वीडियो के लिए हमें फॉलो कर सकते हैं।